तो हेलो गाइस, मैं आज आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि हमें छींक कैसे आती है। तो आपने छींक क्यों आती है, मैं आज आपको ये बताने वाला हूँ। तो जब हमारे नाक में गंदी हवा चली जाती है तो जो नाक की वो होती है ना, नाक में डस्ट पार्टिकल्स जो चले जाते हैं, वो अगर नाक में हल्की सी इरिटेशन करते हैं तो वो जो नाक की जो मसल होती है वो दिमाग को सिग्नल भेजती है हैं। तो इसलिए हमें छींक आती है। और आपने बहुत बार देखा होगा कि कोई छींक मारते वक्त हमारी आंखें ही बंद होती है। तो जब हम छींक मारते हैं तब हमारी आंखें बंद इसलिए होती है क्योंकि छींक की प्रेशर इतनी तेज होता है कि वो मुंह से निकल के आँख में चले जाएगा अगर आँख खुली होगी तो आप जब भी छींक मारते हो ना तो ऐसे कर लेते हो, छींक आँख बंद, क्योंकि जब छींक जाए ना तब आपकी आँख से ना जाए, इसलिए आप छींक मारते वक्त आँख बंद कर लेते हो। और अगर आपको वीडियो पसंद आते तो लाइक सब्सक्राइब करो। बाय।